मॉर्निंग व्यूअर्स, यू आर वेलकम इन आर वाटर सपोर्ट चैनल। देखिए इस आर सिस्टम से अभी खट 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 का आवाज़ आ रहा है और ये आवाज़ सोलेनॉइड बल्ब से है। तो ऐसा नहीं है कि इसमें सोलेनॉइड बल्ब ख़राब है, इसमें जो पावर आ रहा है वो रुक रुक कर आ रहा है। ये पावर कंटिन्यू आना चाहिए, तभी बूस्टर पंप या जो एस बल्ब है वो प्रॉपर वर्क करेगा। देखिए अभी प्योर वाटर भी नहीं आ रहा है, जबकि वेस्ट वाटर आ रहा है। तो इसमें जनरली जब ऐसा फॉल्ट होगा तो यही समझना है कि एसएमपीएस ख़राब है। तो दूसरा एसएमपीएस लगा करके हम देखते हैं कि क्या हो रहा है। तो इसके लिए जो पहले वाला एसएमपीएस है उसका जो डीसी वायर है मैं उसको डिस्कनेक्ट कर देता हूँ। मैं इसको डिस्कनेक्ट कर दिया और देखिए ये अब दूसरा एसएमपीएस से कनेक्शन करते ही प्रॉपर वर्क कर रहा है और किसी तरीके से इसमें से खटखट खटखट की आवाज़ नहीं आ रही है और पंप भी लगातार चल रहा है, जबकि पहले पंप रुक रुक कर चल रहा था और एस बल्ब से खटखट खट की आवाज़ आ रही थी। और धीरे धीरे इसका जो प्योर वाटर का फ्लो है वो कंटिन्यू हो जाएगा। और शुरू में थोड़ा सा पानी एयर वगैरह के वजह से, अगर कहीं भी फिल्टर के अंदर एयर वगैरह फंसा रहता है उसके वजह से हो सकता है कि थोड़ा बहुत आपको इस पाइप में अगर एयर फंसा रहेगा कहीं भी तो इससे प्योर वाटर थोड़ा सा धीरे धीरे आपको रुक रुक कर आ सकता है। तो आपको वेस्ट वाटर वाले पाइप को हल्का सा दबाना है 2-4-5 सेकेंड के लिए। तो आज इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आपने हमारे इस वीडियो को अंत तक देखा, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल आर वाटर सपोर्ट को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट अपडेट्स के लिए।